स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने यूट्यूब चैनल जस्ट फॉर यू में। फ्रेंड्स आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आए हैं। फ्रेंड्स कई बार देखा गया है कि ब्लूटूथ से जो ईयरफोन कनेक्ट होता है उसमें साउंड नहीं आता है और ना ही कॉल अटेंड हो पाती है। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस सेटिंग में जाकर सर्च करना है। ये चाहे कोई सा मोबाइल उसके लिए आप कर सकते हो, लेकिन ये वीवो का मेरे पास हैंडसेट है तो उसका लिए ही ये वीडियो बनाया गया है फ्रेंड्स। लेकिन सभी मोबाइल्स में यही सिस्टम होता है। तो इसके लिए यहाँ पर सर्च करना है रीसेट, और जो रीसेट ऑप्शन आता है उसको दबाना है। फिर यहाँ पर रीसेट ऑप्शन नीचे आता है, इसको प्रेस करना है। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है रीसेट वाईफाई मोबाइल एंड ब्लूटूथ, इसको ओपन करना है। और फिर जो नीले कलर बॉक्स में रीसेट सेटिंग है इसको दबा देना है। इसके बावजूद भी अगर साउंड की प्रॉब्लम दूर नहीं हुई है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, वापस बैक जाएंगे। और जो यहाँ पर नीचे जो ऐप्स है, ऐप्स जितने भी इसमें इनबिल्ट ऐप्स आए हैं पहले से, और इसके अलावा जो अपन डाउनलोड करते हैं और जो सिस्टम ऐप्स है उसको देखेंगे। इसको ऐप्स को ओपन करेंगे और इसी ऑल ऐप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो आपको टॉप में राइट साइड में 3 डॉट दिखाई दे रहे हैं, इसको ओपन करेंगे। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है शो सिस्टम ऐप्स, तो इसको प्रेस करेंगे। फिर इस पर नीचे अपन नीचे जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर ब्लूटूथ है, ब्लूटूथ वाला ऑप्शन है फ्रेंड्स, तो इसको ओपन कर देंगे। और यहाँ पर सबसे पहले तो ये जो स्टोरेज और कैश मेमोरी है इसको क्लियर कर देंगे, क्लियर स्टोरेज और कैसे मेमोरी को भी क्लियर कर देंगे। इसके बावजूद भी अगर नहीं चलता है ब्लूटूथ तो भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर डिसेबल का ऑप्शन दिया गया है, इसको एक बार प्रेस करना है आपको। डिसेबल ऐप कर दो और वापस इसको इनेबल करना है। फिर इसके बाद आपको मोबाइल एक बार अपना, और इसके बाद अगर ब्लूटूथ से जो ईयरफोन जुड़ा हुआ है उस पर अगर साउंड आना चालू नहीं हुआ है तो आपको एक बार फोर्स स्टॉप दबाना है, जो कि ट्रायंगल शेप में लगा हुआ है। फोर्स स्टॉप को दबाना है। फिर उसके बाद आपको मोबाइल स्विच ऑफ करना है और दोबारा से ईयरफोन को ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है। डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत।